आज फिर मेरे पास एक फ़ोन आया है। Redmi Y3 का मॉडल है ये। इसमें जो है मुझे चार्जिंग जैक लगाना है। जैक से इसमें प्रॉब्लम है, तो सबसे पहले इस फ़ोन को ओपन करना है। ये इसमें पैनल से ओपन होगा ये पीछे से। तो दोस्तों मैंने इसे ओपन कर लिया है और इसके पेज भी ओपन कर लिए हैं। तो सबसे पहले तो मैं इसे साफ़ कर दूँ, बहुत गंदा फ़ोन लग रहा है, इसलिए सबसे पहले इसे साफ़ करता हूँ। इसके बाद मैं इसका चार्जिंग जैक देखता हूँ, चार्जिंग पत्ता क्या है क्या नहीं है। ये इसका रिंगर है। तो सबसे पहले मैं एक बार चार्जिंग चेक कर लेता हूँ कि क्या ये हो रहा है या नहीं हो रहा। तो इसमें चार्जिंग नहीं हो रहा है, तो चार्जिंग जैक ही लगाना पड़ेगा। सबसे पहले जो चार्जिंग पत्ता है उसे आराम से निकाल लीजिएगा। जब भी आप चार्जिंग जैक लगाएं, फोकस रखिएगा कि माइक वगैरह ख़राब ना हो। कई बार होता है कि माइक पे हीट पड़ जाता है, जिससे माइक अपना काम करना बंद कर देता है। ये समस्या अक्सर आती है। तो ये इसका चार्जिंग पत्ता है, मुझे इसमें जैक लगाना है। सबसे पहले मैं इसका जो जैक है, देखिए इसका जो बोर्ड है एकदम पहले क्लीन करेंगे। मोस्टली कोई भी फ़ोन आप लीजिए तो सबसे पहले उसका जो बोर्ड होता है उसे एक बार साफ़ ज़रूर कीजिए, जिससे कि सारे कंपोनेंट वगैरह या दिखाई दे हमें अच्छे से, या जो गंद वगैरह रहती है वो गंद जो है साफ़ हो जाए, जिससे कि बोर्ड बिल्कुल क्लियर होगा और हमें काम करने में आसानी होगी। ये जैक जो है हट चुका है। इसके सभी प्रिंट है, बाकी अभी प्रिंट। तो सबसे पहले जो इसका चार्जिंग पत्ता है, इस पर आप रांगा एक बार कर दीजिए, सोल्डरिंग हल्का सा कर दीजिए, जिससे कि जो इसके प्रिंट है वो उभर कर बाहर दिखाई देने लगे। ये अच्छे से हो गया है। तो दोस्तों ये जो है ये यूनिवर्सल जैक है, ये मोस्टली फ़ोनों में लग जाएगा आसानी से। सबसे पहले जो जैक है ये रखे इनके जो पिन है उनमें हल्का सा कार्बन टाइप का ना लगे, इसलिए मैं इसे सबसे पहले साफ़ करता हूँ। ये हो गया साफ़, लगभग क्लियर हो गया। अब इसे सोल्डिंग कर देंगे इस पर। लगभग ये हो गया। अब इसे सोल्डिंग मैं कर देता हूँ, जिससे कि जब हम जो इसको लगाएंगे तो अच्छे से चिपक जाए, सोल्डिंग अच्छे से पेस्ट हो जाए और मजबूत भी हो जाएगा काफ़ी। ये यूनिवर्सल माइक है। इसके कोने को ज़रूर सोल्ड कर दीजिएगा एक बार। देखिए करने से पहले होता क्या है, जैसे आप बाद में करेंगे
तो क्या होगा, ऊपर तो हो जाएगा लेकिन वो नीचे से पेस्ट नहीं हो पाएगा जब भी आप पॉइंट्स इनके लगाते हैं। तो मैं इसलिए करता हूँ क्योंकि अब जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हो, अब अगर पेस्ट करूँगा तो ये आसानी से और अच्छे से हो जाएगा। एक बार ही हो चुका है, दोबारा मैं करूँगा तो एक बार में हो जाएगा, अच्छे से हो जाएगा, बार बार करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो हो गया आसानी से। ठीक है, अब इसको मुझे चारों तरफ से कर देना है, जैसा कि ये दोनों तरफ से हो गए ये। अब मुझे इसके सारे पिन कर देने हैं पॉइंट्स। लगभग हो गया ये, बस थोड़ा सा ध्यान से कीजिएगा दोस्तों। जब भी आप करें तो इस पर गौर करने वाली बात है कि कभी भी 2 पॉइंट आपस में ना मिले। तो ये लगभग हो गया है। मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे। देखिए ये बिल्कुल प्रिंट ओके हो गया, एकदम साफ़ सुथरा हो गया, ये बहुत क्लियर हो गया है। तो ये क्लियर हो गया है दोस्तों। चलिए अब हम इसको एक बार चेक कर लेते हैं कि क्या ये ओके हुआ है या नहीं। तो देखिए ये ओके हो गया है और ये चार्जिंग भी हो रहा है। मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पर ये नीचे में पॉइंट है, ये बिल्कुल ओके की पोजीशन में है। चार्जिंग शो कर रहे हैं, यहाँ पे 15% है। बस अब इसी तरह से मुझे पैक कर देना है इस फ़ोन को, और थोड़ा सा मैं देख लूँगा कि क्या ये चार्जिंग बढ़ रहा है या नहीं। देखिए यहाँ पे ये 15% शो भी कर रहा है। तो दोस्तों ये ओके हो चुका है। अब थोड़ी देर को इसको मैंने रखा है, रखने के बाद देखते हैं। देखिए 16% हो गया, अभी ये 15% था। अब ज़्यादा कुछ नहीं है, इसको पैक करना है क्योंकि इसके जो पॉइंट्स खुले हुए हैं ये मे बी कि शॉर्ट हो जाए, इसलिए जो है इसका जो चार्जिंग पत्ता है उसको मैं एक टेप रखता हूँ मैं हमेशा अपने पास। डॉक्टर टेप होती है, ये किसी मेडिकल पे इजीली मिल जाएगा। तो मैं इस तरीके से इसको चिपका देता हूँ जिससे कि इस पर कभी पानी वगैरह पड़ता है तो ये बचा रहे। काट के इसे हल्का सा लगा दीजिए जिससे कि वाटर डैमेज का जो ख़तरा है वो बहुत हद तक कम हो जाएगा। ये मैं इसको पेस्ट कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ से जो चार्जिंग जैक होता है तो जैक के जो पॉइंट्स होते हैं वो जुड़े होते हैं पॉइंट्स के जो प्लेट होती है। तो ये क्या होता है, ये फटता नहीं है जैक। कई बार होता है कस्टमर ले आते हैं तो उनकी जो डेटा केबल वो हिलती रहती है। वो एक रीज़न ये भी होता है कि इसके जैक का जो मुंह है वो खुल जाता है। देखिए यहाँ पे मैंने अच्छे से पेस्ट कर दिया है।
जिससे कि इसका मुंह ना खुले। तो अब मुझे इसको लगा देना है। अब इसमें शॉर्टिंग का कोई ज़्यादा खतरा नहीं है। फ़ोन चालू है अभी फ़िलहाल, तो ध्यान से लगाइएगा। मैं इसी तरीके से इसको पैक करूँगा। मैं लास्ट टाइम इसको चार्जिंग पे लगा के एक बार चेक कर लेता हूँ कि क्या ये चार्ज हो रहा है। जी हाँ, बिल्कुल ये चार्ज हो रहा है। तो दोस्तों, मेरे चैनल को देखते रहिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और फॉलो कीजिए, शेयर भी कीजिए। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो मैं इसी तरीके से आपको वीडियो की हर एक इन्फॉर्मेशन देता रहूँगा मोबाइल की। तो दोस्तों, इसे सबसे पहले मैं अभी साफ़ कर ले रहा हूँ, क्योंकि जो कस्टमर का फ़ोन है वो बहुत गंदा है पीछे से। तो थोड़ा सा अच्छा लगता है हमें भी कि कस्टमर को जो हम फ़ोन देंगे तो अच्छे से साफ़ सुथरा देंगे। तो ये मैं ज़रूर कर देता हूँ। मोबाइल की सर्विस टाइप की है, जिससे कि जब इसका पैनल या जब फोल्डर होता है वो बिल्कुल सेफली और अच्छे से बैठ जाता है। मैं एक बार इसका जो जैक है वो भी आपको दिखा देता हूँ। देखिए, बिल्कुल साफ़ सुथरा जैक है। देखिए, एकदम साफ़ सुथरा है, इसकी प्लेट वेट नहीं गली है दोस्तों। तो अब मुझे इसको पैक कर देना है और उसके बाद मुझे ये कस्टमर को दे देना है। धन्यवाद दोस्तों।